बकरियों में फास्फोरस की कमी के लक्षण। इन लक्षणों से आपको अपने बकरी में फास्फोरस की कमी की पहचान करनी है। शरीर दिखाना, पेशाब में खून आना, अखाद्य चीजें खाना जैसे प्लास्टिक, जूते, चप्पल, रेत आदि, हड्डियों का मुड़ना, बांझपन, बकरियों का बार बार रिपीट करना, झेर न गिरना, खून की कमी, बकरी को भूख न लगना, बकरियों को अकड़ जाना, पशु की चमड़ी खुरदुरी होना, बकरियों की प्रतिरोधक क्षमता कम होना। बकरी पालन से संबंधित उपयोगी जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।